बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना सुहेल एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल हिनास हेवन, मेरा घर मेरी जन्नत में आप सबको खुश आमदीद। तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम करेंगे स्पिन का फुल डेमो कि स्पिन ओनली फुल डेमो के कैसे किया जाता है। तो ये किस लिए किया जाता है? अच्छा, पहले बात तो आप स्पिन किस लिए करते हैं। एक स्पिन का फंक्शन मैंने आपको समझाया था क्लीनिंग के दौरान, जब हायर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की आपने पॉकेट क्लीनिंग की थी, तो वो वीडियो आपने मेरी ज़रूर देखी होगी। और मैंने इसकी ट्यूब क्लीनिंग वगैरह बताई थी, फ़िल्टर क्लीनिंग इसकी बताई थी मैंने। तब मैंने आपको बताया था कि जो उसके लिए पानी यूज़ होता है, तो स्पिन फंक्शन जो है आपका ड्रेनेज के लिए इस्तेमाल होता है। फिर मैंने एक और अपनी वीडियो में बताया था कि इसका टोटल टाइम जो है वो 10 मिनट्स होता है और ये 80% तक जो है आपके कपड़े ड्राई कर देता है। आपको कब कब ज़रूरत पड़ती है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि इसकी ड्रेनेज के लिए ज़रूरत पड़ती है। फिर आपको कब ज़रूरत पड़ती है, आपको ऐसे ज़रूरत पड़ती है कि आपके अगर कोई फैंसी बीड्स वाले सीक्वेंस वाले कपड़े हैं और आप जो है उन्हें वॉश कर रहे हैं सिर्फ सर्फ से निकाल के, तो आप उसको सिर्फ ड्राई करने के लिए आप स्पिन ओनली का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके नील देना है और कोई बहुत थोड़े से कपड़े हैं आपके वाइट वाले, तो उनको आपने अलग से बकेट में नील दिया और जस्ट आपने वॉशिंग मशीन के अंदर डालकर इसका स्पिन फंक्शन ऑन करके उसे ड्राई कर लिया, आपने तब ये स्पिन ओनली का फंक्शन यूज़ किया। और इसके अलावा आप कोई ऐसा कपड़ा है, छोटे बच्चों के कपड़े हैं जो अलग से आपने हाथ से धोने वाले हैं, वो हाथ से धोए और फिर जस्ट आपने ड्राई कर लिया मशीन के अंदर डाल के। तो इसीलिए मैं आपको ये फुल डेमो आज दिखाने लगी हूँ। तो मैंने अपने हबी की 2 जीन्स की पैंट्स ले ली हैं, वो मैं इस मशीन के अंदर डालूंगी और आपको डेमो दिखाऊंगी। तो चलिए आइए, मैं वॉशिंग मशीन के अंदर डालती हूँ। मैंने इन दोनों पैंट्स को अच्छे से सोक कर लिया था, आपको जस्ट डेमो दिखाने के लिए एक बाल्टी के अंदर। आप चाहें तो वाइट कपड़ों को नील भी दे सकते हैं अलग से बकेट में, और वो कपड़े भी आप उसके अंदर डाल सकते हैं। मशीन का स्विच ऑन करने के बाद मैंने पावर बटन ऑन किया। पावर बटन ऑन करने के बाद इसके प्रोग्रामिंग में जाके स्पिन के फंक्शन को सिलेक्ट किया और मैंने जस्ट स्टार्ट का बटन प्रेस कर दिया। और अब आप देखें, ये मशीन आपकी स्टार्ट हो गई है। ये देखिए व्यूअर, सारा मशीन के पाइप से ड्रेन हो गया पानी जितना भी इन पैंट्स के अंदर था, और ये बहुत अच्छे से इसे स्पिन कर देगी। ये स्पिनिंग फंक्शन पूरे 10 मिनट्स के ऊपर जाएगा। आपने देखा जैसे मशीन स्टार्ट हुई उसने 8 मिनट लिया और अब 7 पर आ गई है, और कितने अच्छे से इसका ड्रम स्पिन हो रहा है। आप ये देख सकते हैं, इसमें स्पिन में से कोई आवाज़ नहीं आ रही है और इसका ड्रम कितनी तेज़ी से स्पिन हो रहा है। एक व्यूवर ने मुझे बताया था कि आपने मुझे ज़रूर बताना है कि आपका ड्रम कितनी तेज़ी से जो है स्पिन करता है। और किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं आ रही क्योंकि पैंट मैंने खोल के कपड़े इसके अंदर डाले हैं, तभी जो है ये बहुत अच्छे से स्पिन कर रही है। जब अगर आपने कपड़ों की गठरी वगैरह बन जाएगी इसके अंदर, तो एरर आ जाएगा और वो जो है ये सही से स्पिन नहीं करेगी और इसके अंदर से मुख्तलिफ आवाज़ें आना शुरू हो जाएंगी। ये देखें व्यूअर्स, जैसे ये इसका स्पिन का जो है टाइम 1 मिनट हो गया है, बस अभी क्लोज़ होने लगी है। तो इसका जो ड्रम होता है वो बिल्कुल स्लो अपनी हालत पर आ जाता है, बिल्कुल स्लो स्पिन करता है और वापस अपनी एक जगह हालत पर आकर रुक जाता है। ये देखें व्यूअर्स, ये हमारा हो चुका है, लेकिन आप अभी तक नहीं खोलेंगे जब तक ये 0 होके बिल्कुल फंक्शन बंद नहीं हो जाता। ये बंद हो गया है
अब हम करेंगे मशीन का सबसे पहले स्विच ऑफ, उसके बाद हम इन्हें अपने पैंट्स को निकालेंगे। तो ये देखें व्यूअर्स, ये हमारी पैंट्स बहुत अच्छे से स्पिन हो चुकी हैं, ड्राई हो चुकी हैं 80%। आपके सामने जब मैंने ये पैंट्स अपनी अंदर डाली थी तो इनके अंदर से बाकायदा जो है पानी जो है वो टपक रहा था बहुत ज़्यादा मिकदार में, और आप देख सकते हैं। इनको जस्ट मैं हैंग करूँगी और 10 to 15 मिनट्स में ये हवा से ही खुश्क हो जाएंगे ईज़िली, और बहुत अच्छे जो है इसने स्पिन किया है। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको स्पिन ओनली का डेमो सिखाया है और मैंने बताया है कि स्पिन आपको कब कब और किन वजह से करने पड़ता है। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी, और भी अगर आपको कोई डाउट आता है या कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट में मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और हाँ, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलेगा ताकि आप मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो से अपडेट रहें। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।